ऐसे मैं ये कहूँ, I wanna be with you. जय हो, I wanna be with you. Because anything that you do in art, there is an emotion behind that art. If you don't have that emotion, you will never be able to portray that, whether you're a singer, actor, director. Make a difference and do something, you know, for the music industry. Bade chota kyun na ho, par hum log kuch alag karna chahte hain. What I like about Adhyan is ke jo uska ek motivation hai aur wo kabhi never give up wala attitude jo hai iska. Fair, yaar. Everything is cannot be about money, yaar. What about art, talent? Let it reach out to people, let them decide, na. Let's talk with the doers, the dreamers, believers, achievers, the successful people with the rise to the sky and their feet on the ground. J-Ho, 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 this is Jay Kumar Show. Hello, namaste, salam, sasrikaal. A very warm welcome to Jai Ho the Jai Kumar Show. This is the show where we constantly try to bring you a dose of motivation and inspiration with a tadka of entertainment. We just showed you the teaser of music video Wanna Be With You. I hope you liked it. I'm playing this in loop and loving it. Today, we are thrilled to have Adhyan Suman, the singer and director behind this music, beautiful music video, along with immensely talented music composer Harshit Chauhan, who has composed this alluring melody of Wanna Be With You. But before we dive into the details of the making and the composition of this mesmerizing song, let's take a moment to introduce these remarkable artists. Adhyan Suman, a multi-talented artist, has established himself as a versatile performer, known for his acting chops in films such as Hale Dil, Himmatwala, Heartless, and more recently in the popular TV show Ashram. Adhyan now explores new creative dimensions with Wanna Be With You. On the other hand, Harshit Chauhan, an extraordinary singer, composer, and arranger, has carved a niche for himself in the music industry. Collaborating with artists like Aditya Narayan, Divya Kumar, Pratibha Singh, and Salman Ali, Harshit's talent no bounds. Now, without taking much time, let me invite Adhyan and Harshit. Adhyan and Harshit, welcome to Jai Ho. क्या बात है, क्या बात है। थैंक यू जय भाई, आपने हमारी इतनी तारीफ की तो मुझे लगता है कि जो वायर ट्रांसफर है मैं आपको जीपे कर दूंगा, जीपे कर देना, मैं आपको वायर ट्रांसफर कर दूंगा, अकाउंट तक कल तक पहुंच जाए। यहाँ पे वैसे वो वेनमो चलता है या जेले चलता है या पेपाल भी चलेगा, यहाँ बोले पेपाल भी वैसे पहुंच जाएंगे। परफेक्ट, थैंक यू सो मच। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। बिल्कुल। तो ये जो वाना बी विद यू का कीड़ा कैसे आया? वाना बी विद यू का कीड़ा जो है वो हर्षित को एक रात मेरी पार्टी में काटा था। और बहुत लोग, पता नहीं कितने लोग जानते हैं, हर्षित एंड मी हैव नोन ईच अदर फॉर आई थिंक अबाउट 15 इयर्स नाउ। और बहुत साल पहले हम दोनों ने एक प्रण लिया था कि भाई म्यूजिक जो है हम साथ में शुरू करेंगे। और मैंने हर्षित को कुछ प्रोग्राम करते हुए सुना था एक दिन, आई हैड टोल्ड प्रेडिक्टेड लॉन्ग बैक, आई सेड हर्षित यू नो यू हैव सच अ ब्राइट फ्यूचर एज अ कंपोजर, ऑफ कोर्स यू आर अ फिनोमिनल परफॉर्मर ऑन स्टेज, बट आई सी यू बीइंग अ कंपोजर एज वेल। और वहां से फिर 2017 में हमारी शुरुआत हुई हमारे पहले गाने के साथ, जिसका नाम था सारे अनु छड़िया। शब्द सहर तू तुझे जैसा कोना चन्ना, मेरे लिए तू है बन गई मेरी खुदाई, दिल विच आके एक लहर उठाई, लोग कहने मैनू तू है एक नजरों का धोखा, फर्क न पैंदा क्योंकि मैं सारे यानू छड़िया। That we had done with Bhushan Kumar, और वहां से फिर हमारी जर्नी शुरू हुई, और फिर हमने काफी गाने किए, we've done about 7 singles now, and we've done 3 more, 10 गाने हमारे ऑलरेडी हो चुके हैं, इसमें 3-4 आने बाकी हैं, जिसका पहला गाना जो है वाना बी विथ यू इस साल का, दैट इज जस्ट रिलीज्ड माशाल्लाह एंड डूइंग डिसेंटली वेल फॉर अस। और वही पार्टी में शुरुआत हुई, बिकॉज हम लोग सोच रहे थे कि आगे हमें कुछ करना है, नेक्स्ट नाउ व्हाट नेक्स्ट हर्षित।
और ये गाना बनाया दो साल पहले था। और इनफैक्ट हम लोग अपने नए एल्बम के दूसरे गाने रिकॉर्ड कर रहे थे और सोच रहे थे कि भाई तीन गाने मिल गए, नेक्स्ट अभी बाकी के तीन चार का क्या होगा। तो इसने बोला यार तुझे याद है मैंने 2 साल पहले गाना बनाया था उसको सुन, हमने तो ऐसी बैंक सुनने लगे एंड देन फिर उसमें ये गाना भी विद यू निकला है। ये कहां छुपा के रखा था तुमने भाई, ये सॉन्ग हैज टू बी डन ब्रो। फिर वहां से गाने की शुरुआत हुई ब्रो, एंड आई कांट बिलीव कि गाना रिलीज भी हो गया, लोगों तक पहुंच चुका है, पहुंच रहा है। इससे पहले कि आप हमें ये सुनाओ, मैं ये समझना चाह रहा था कि आपने इतना पंगा क्यों ले लिया खालिद से, डीजे खालिद से और निक्की मिनाज से। नहीं नहीं यार ऐसा कुछ नहीं है, बस हम लोग खुद अपने हम दोनों एक साथ और इंडिपेंडेंटली म्यूजिक में एक स्पेस बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और आई थिंक हम खुशकिस्मत है कि भगवान ने थोड़ा बहुत टैलेंट मुझे दिया हुआ, इसको तो बहुत टैलेंट दिया है। एंड वी हैव कम टुगेदर एज अ फैमिली एंड वी हैव कम टुगेदर एज टू प्रोफेशनल्स एंड वी सेड कि भाई चलो कुछ करते हैं यार, और कुछ करते हैं मतलब बहुत सिंसियरली करते हैं और दिल से करते हैं। और लेट्स नॉट वरी टू मच अबाउट द नंबर्स, लेट्स नॉट वरी टू मच कि भाई क्या होगा, हो जाएगा भाई, गाने कैसे बनेंगे भाई बन जाएंगे, है ना, कौन प्रोड्यूस करेगा भाई हो जाएगा। तो वी आई थिंक वी आर वेरी ग्रेटफुल कि अच्छी बात ये है कि एवरी टाइम वी हैड अ थॉट कि हम लोग को उसको एक तरीके से कोई गाना बनाना है, चाहे वो विजुअल हो या ऑडियो हो, आई थिंक वी मैनेज टू अचीव दैट एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी अबाउट दैट कि जो सपना देखते हैं वो पूरा हो जाता है। हमारा पहला गाना मेरे YouTube चैनल पे जो मैंने शुरू किया था अभी, मेरा फर्स्ट सॉन्ग कॉल आया ना तू, विच वॉज अर्जुन कनिंगोज सॉन्ग, इज एन आर्टिस्ट, इज अ बिग आर्टिस्ट हियर, उसका गाना हमने रिप्राइज किया था, उसको बनाया था एंड अर्जुन हैड डन हिज ओन इंडिपेंडेंट वर्जन एंड वी हैड नॉट श्योर इट्स अ गुड थिंग और अ बैड थिंग बट वी सरपास दैट यू नो बीइंग द ओरिजिनल वर्जन, वी सब आर नॉट बीइंग द ओरिजिनल वर्जन, वी सरपास दैट एज वेल। तो आई थिंक कि It's not about to be very honest, not about surpassing, it's not about competition, man. It's just about being there in the field like everybody else and we just want to make a difference and do something, you know, for the music industry, bade chota kyun na ho. Par hum log kuch alag karna chahte hain yaar. I feel ki thoda sa scene jo hai, unfortunately everyone's you know trying to ek herd mentality hai na, ye gana chal gaya ab uske piche bhagte hain bhai, wo gana chal gaya uske piche bhagte hain bhai. There is not much emphasis being put on original music and Harshad and me are not afraid. You know, हम लोग को लगता है यार ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा कि गाना नहीं चलेगा. It's okay. But people need to know that we have a certain sense of vision and we want to make different visuals and different audios for the audiences out there. अब obviously हम चाहते हैं कि हमारा गाना कहीं ना कहीं successful हो, चले, ताकि हमें और motivation मिले, encouragement मिले, थोड़ा पैसा आए ताकि हम और गाने बना पाएं. You know, so we're trying to just break the clutter, yaar, and do something different. Mera saath do, saare gham bhula ke, dil muskura ke, zindagi. Yeah, Harshit ka to talent, I mean, everyone appreciate. इसका जो कॉम्पोजिशन है, लास्ट टाइम हर्षित ने मेरे साथ एक सरप्राइज कॉम्पोजिशन क्रिएट किया था जयवो के लिए, yes. वो भी इतनी मेलोडियस निकल के आई थी, विच आई कीप ऑन, मेरे दिमाग में वो घूमता रहा था, जयवो वाला थी. जय हो वेद, जय भाई, सबसे है धमाल. सो हर्षित इज सुपर टैलेंटेड एंड देन यू वर्क विद हीरा. यस राइट, हीरा, शी इज फ्रॉम पंजाब. हीरा सोहल इज अ पंजाबी एक्टर, शी हैज डन अ सॉन्ग, आई कांट रिमेंबर द नेम ऑफ द आर्टिस्ट, बट वो गाना उसका 80 मिलियन पे है. So she has done some big songs in the Punjab film industry. She's done a couple of films in the Punjab film industry. Abhi yahan pe pehli baar jo hai Hindi mein wo gana kar unhone gana kiya hai. So iska music video banane ke liye aap UK kyun pahunch gaye? Main nahi pahuncha, mere producer ne bola bhai is gaane ko hame UK mein shoot karna chahiye because of the light, the weather, and I was very fortunate to have Music Garage produce our songs. Aur Birmingham of course has a massive Indian community as well. But
ऑफकोर्स हमारा देश बहुत खूबसूरत है, बट हमने बहुत गाने इंडिया में शूट किए हैं, हम कुछ तो थोड़ा सा बाहर भी शूट करना चाहते थे, एंड वी गॉट दैट अपॉर्चुनिटी एंड आई वेंट आउट देयर एंड आई डिड माय बेस्ट इन व्हाटएवर कैपेसिटी। तो मुझे लगा आपने पूरी तरह से एक्सप्लोर नहीं किया, बिकॉज इट्स मोस्ट ऑफ द टाइम इट्स डार्क राइट, नाइट शूट हुआ लग रहा है, तो वो फील जो आना चाहिए सिटी का, या वो थोड़ा सा मिस हो गया मुझे एज ए क्रिटिक्स कमेंट। I think that as a director of the song I wanted the song because the weather it was minus nine, I wanted a very cold feel to the entire music video. I did not want it to have bright colors and green and popping. I didn't want popping colors, I wanted the subtlety of the colors came in the song, but I wanted the emotions to be there highlighted in the forefront of it, you know, that is why the song is not about exploring the city. The song is about the people who meet each other. It's not about the location, because Birmingham, London, हमने हर गली नुक्कड़ में देखा है, आज Birmingham, London, हर इंसान ने देखा है, Netflix पे देखा है, सारी फिल्मों में देखा है, so there is no big deal in shooting London. What people have really loved about the song is about कि ये दोनों एक दूसरे से आँखों से कैसे प्यार करते हैं. The song is about that. The song is not about the location. चलिए फिर एक बार हो ही जाए, क्या कहते हैं? कैसे मैं कहूँ इजाजत मुझे बस तू, और हिफाजत मिले बस तू, सांसों की सरसराहट ये क्यों थामे, ओ क्यों इजाजत की परवाह है, दिल जो बोले वो करना है, तुम पे जीना है मरना है अब हमें, कैसे मैं कहूँ कैसे मैं कहूँ So, Adyan, थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन, बट वी विल से अराउंड म्यूजिक ओनली। शायद हर्षित ने मेरे मुझसे ये सुना हुआ है, या मैंने इसको पिछली बार पूछा था। मेरे एक फेवरेट ऑथर हैं, जिनका नाम है मैल्कम ग्लैडवेल। आपने सुना होगा उनका नाम। उनकी एक बहुत ही फेमस बुक है आउटलायर्स। वो 2007-2008 में आई थी, एंड ही केम आउट विद हिज रिसर्च विद लॉट ऑफ एविडेंस दैट If you practice a particular skill for 10,000 hours, then you can be the master of that particular art. Right. So, usko 10,000 hours rule ke naam se wo famous hai. And aur mere ek aur professor hai, favorite. His name is Stephen DeMorest. Northwestern University the. Unhone music pe kafi research kiya. Do teen saal pehle hi unki death hui hai. And he also came out with his research and claimed that singing is a skill which you can acquire with practice. Right. Okay.
और मेरे शो पे बहुत ज्यादा सिंगर्स परफॉर्मर्स आए हैं एंड 99% उसमें से कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, ये गलत है, हम नहीं मानते हैं। मैं आपको थोड़ा भेज दूंगा क्या वीडियो, आपका क्या, आपको क्या लगता है, यू आर ए बॉर्न सिंगर बॉर्न राइटर और यू आर लाइक यू लर्न इट थ्रू प्रैक्टिस? नो आई थिंक दैट व्हाट आई हैव एक मेरे खून के अंदर जो था डीएनए तो था गाने का। आई थिंक दैट आई हैव डेफिनेटली इवॉल्वड एज अ सिंगर। मैं कोई बहुत मतलब मैं कोई धासु सिंगर नहीं हूँ, बट आई फील लाइक आई एम एन इवॉल्व सिंगर। आई थिंक दैट हर्षित का इसमें बहुत बड़ा श्रेय रहा है कि कहीं ना कहीं देर इज नो कम्प्लेसेंसी इन कि भाई गाने बना रहे तो फॉर द वी आर नॉट मेकिंग सॉन्ग फॉर द सेक ऑफ मेकिंग अ सॉन्ग। देर आर टू आर्टिस्ट्स, प्रोफेशनल आर्टिस्ट्स विद अ लॉट ऑफ नॉलेज हु हैव कम टूगेदर बिकॉज वी ऑफ कोर्स लव द आर्ट एंड एवरीथिंग दैट वी डू इज फ्रॉम द हार्ट। ऑल दोज थिंग्स कैन देन कैन कम थ्रू ओनली इफ देर इज अ डीएनए। लाइक फॉर एन एक्टर पीपल से भाई हम एक्टिंग स्कूल जाएंगे तो क्या हम एक्टर बन जाएंगे? नहीं। ये आपके अगर डीएनए में नहीं है, एक वो स्किल आपके डीएनए में अगर नहीं है तो आप एक्टर नहीं बन सकते। इट नीड्स टू बी देयर, इट्स नॉट अ नेसेसिटी कि आपके फादर एक्टर है तो आपके अंदर वो जीन्स है। मेरे फादर तो सिंगर नहीं है बट मेरी मम्मी की आवाज बहुत अच्छी है और मेरे फादर ने बहुत रियाज किया है, बहुत प्रैक्टिस किया है अपने लाइफ में, तब जाके वो अभी जो है, पर उनके अंदर भी एक डीएनए था गाने का, तब जाके आज वो क्लासिकल गा पाते हैं। You know, so I feel that unless and until you don't have that, I feel like it's really tough for you to become a singer. ये मेरा मानना है, शायद दुनिया में ऐसे लोग होंगे जो बिल्कुल भी नहीं गा पाते होंगे और उन्होंने 10,000 घंटे रियाज किए बन गए हो, I don't know. But I feel a lot comes from, and it's a lot to do, it's not just that. It's to do how much you've seen in life, it's to do with your failures, it's to do with your success, it's to do with your heartbreak. Because anything that you do in art, there is an emotion behind that art. If you don't have that emotion, you will never be able to portray that, whether you're a singer, actor, director. Like today when I did the music video and the song is about first love, I thought about when I saw that girl for the first time, how did I feel when I was studying in school? Come from life experiences. Your actor, abhi kal aapko bola jaye yaar, you need to have a breakdown and you have this really intense scene between you and your wife and you know you're going through a divorce and you have to do a scene. Of course, there is बेसिक थिंग्स रिटन ऑन पेपर, बट एक अच्छा एक्टर वो होता है जो 10 से ज्यादा दे, वो 10 से प्लस 2 दे, 3 दे, बिकॉज दैट कम्स फ्रॉम लाइफ। कि मैंने जिंदगी में, इट्स नॉट नेसेसरी कि मेरी शादी हुई थी, आई हैव सीन द ब्रेकअप, बट आई एम टॉकिंग अबाउट द पेन, आई एम टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर एंगर दैट यू कैन यूज एंड पुट इट हियर। यू नो देयर वाज अ विद म्यूजिक, आई विल टेल यू, नाम नहीं लूंगा, अर्शद नोज दैट, देयर वाज अ वेरी मे बी माई ओल्डेस्ट फ्रेंड इन लाइफ at a party of mine told me you can never be a singer and that broke my heart, you know, kya tu ye gaana wala kya kar raha hai, tu actor banna, so he told me that, you know, and I said boss you have no right to tell me whether I can be a singer or not. And that very year when me and him did our first song, we beat his song by miles, we hit 36 million views, you know. So it was not ki yaar I'll show you who I am, no, it was not that. It was like, you know, he came to a point where he said, yaar, apna hi aadmi, apna hi banda jo hai aapko bol raha hai, you're incapable of doing this, that's not possible, I'll show you. You know, so there are a lot of things that are inside an artist that comes out through art, which you need to understand. But aapko kya kab ehsaas hua ki this is in your DNA? I think tab ehsaas hua mujhe aur mujhe laga ki ise mujhe aage lekar jana chahiye, jab 2017 mein मेरी शुरुआत हुई, 2008 में 9 में बड़ी फिल्म के साथ, मेरी फिल्म बहुत सक्सेसफुल रही, फिर मैंने जश्न किया महेश भट्ट के साथ, हार्टलेस की, हिम्मत, बहुत मैंने बहुत फिल्में की। उसके बाद आई सॉ सर्टेन डाउनफॉल इन माय करियर एंड यू नो, और तब समझ में नहीं आ रहा था यार कि एज एन एक्टर वो रोल ही नहीं मिल रहे जो मुझे मिलने चाहिए, अब क्या करूँ, आई डिडंट वांट टू डू बैड वर्क। तो मेरा एक साइड था म्यूजिक का जो मैं बहुत टाइम से मैं बैठता था, आई डिडंट नो हाउ टू पिक अप द गिटार, आई नेवर हैड द कॉन्फिडेंस टिल आई मेट हर्षित and then we used to sit and we used to talk and I used to say bhai zara guitar bajao na yaar main gaata hu, you know, and he as I said that gave me the confidence ki nahi karte, give me the support, give me the emotional support, and as I said helped me evolve as a singer. Every track, the tracks kept getting more difficult, you know, they weren't getting easier, and obviously it was not, Harshit was not coming from a selfish space ki bhai chalo main composer hu, mere gaane bahar aa rahe hain to iska mera naam, aisa nahi hai. He always looked at the fact that if we have joined hands, he needs to grow as an artist as well.
यू नो विच आई थिंक वेरी फ्यू पीपल डू टूडे एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल टू हिम फॉर दैट कि भाई वो एक जर्म जो था मेरे अंदर दैट ही हेल्प मी प्लांट इट एंड धीरे धीरे वो बड़ा हो रहा है सो सोचूं कहीं मैं तुझे आंखों को मेरी तू कहीं ना देखे ऐसे में मैं आवाज दूं तो किसे हूं यही मैं मगर So Harshit, from your point of view, why you wanted Adhyayan for this song? अपने पहला song भी यार जो 2017 में भी किया, right? आपका कहाँ से confidence आया कि Adhyayan will be the right singer for this? जब हम लोग Adhyayan और मैं जब मिले थे 2011-12 में हम friends ही थे, normal cricket खेलते थे, मुझे पता था कि ये actor है, ये मतलब राज और ये सारी फिल्में मैंने देखी थी। तो फिर दोस्ती थोड़ी गहरी हुई जब हम मिले और फिर उसके बाद में जब भी मैं गिटार लेके अपना कुछ बैठा हूँ प्रैक्टिस कर रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ या कुछ कंपोज कर रहा हूँ तो इसको बहुत शौक था गिटार बजाने का और गिटार बजा के गाने का तो ही वॉज लाइक यार एक वो गाना आया वो आई स्टिल रिमेम्बर दैट गाना जो उसका जेशॉन का गाना था जेशॉन गाना था तो उसने मेरे को यार चार बस ये चार कॉर्ड मेरे को सिखा दे और मतलब है ना इसको ये मेरे को गाना है कैसे भी करके गिटार के ऊपर हाँ तो मैंने फिर उसको चार कॉर्ड किए और फिर वो लेके बैठा रहा इवेंचुअली उसने गाया भी और वो चार कॉर्ड उसने प्रॉपरली लगाए भी बीट में भी गाया मतलब प्रॉपर टेम्पो में गाया सुर में भी गाया तो मुझे लगा नहीं यार ये गा तो सकता है मतलब ये है इसके अंदर सिंगिंग वाला फील तो है एंड देन Adhyayan वाज डूइंग अ फिल्म कॉल्ड एयरपोर्ट जो हम लोग आगे फ्यूचर में वी मेक इट हां वी विल मेक इट नाउ सो ही गेव मी द अपॉर्चुनिटी टू कंपोज म्यूजिक फॉर हिज फिल्म फॉर हिज फॉर दैट पर्टिकुलर फिल्म जो एयरपोर्ट जो इसने अनाउंस की थी तो आई वॉज मेकिंग म्यूजिक फॉर हिम एंड उसका एक ही गाना मैंने बनाया था बट इवेंचुअली फिर वो सारे गाने मेरे पास में आ गए तो 6-7 गाने थे उसमें से एक गाना Adhyayan वॉज लाइक कि ये गाना मैं गाऊंगा सो मैंने बोला कि चलो टेस्ट रन करते हैं ये गाने का ट्रैक कंप्लीट हो चुका है स्टूडियो चलते हैं हम लोगों ने वो गाना गाया इसने 3-4 बार गाया थोड़ी गलतियां हुई कहीं पे सुर गया ये गया वो गया बट उसका जो मोटिवेशन है व्हाट आई लाइक अबाउट Adhyayan इसके जो उसका एक मोटिवेशन है और वो कभी नेवर गिव अप वाला एटीट्यूड जो है इसका उस वजह से आई थिंक हम लोग इतना सक्सेसफुल रहे हैं इतना म्यूजिक बनाने में भी इतने सालों से क्योंकि उसने वो छोड़ता नहीं कोई चीज मतलब ऐसे नहीं है मुझे करना है मतलब भले मुझे उससे परेशानी हो रही हो मेरा मतलब सर दुख रहा हो लेकिन वो फिर भी वो छोड़ेगा नहीं ये भी लाइक कि नहीं यार इसको परफेक्ट करके छोड़ना है कैसे भी करना है सो वो गाना हमने रिकॉर्ड किया और फिर वो फिल्म किसी कारणवश बंद हो गई एंड देन वी डिसाइडेड कि चलो फिल्म का जब म्यूजिक आना होगा बाहर तब आ जाएगा जब हम लोग करेंगे आगे फ्यूचर में लेट्स मेक सम इंडिपेंडेंट म्यूजिक टुगेदर एंड मैंने जैसे मेरे प्रीवियस इंटरव्यू में आपसे बात की थी कि यू नो आई वॉज अ अरेंजर एंड सिंगर नॉट अ कंपोजर बट Adhyayan वॉज वन एंड वन ऑफ मेरे एक और फ्रेंड है आदित्य नारायण ये दोनों जो थे इन्होंने मेरे को बहुत मोटिवेट किया कि इन्होंने बताया कि यार आप कंपोज कर सकते हो आपको कंपोज करना चाहिए वहां से मेरी कंपोजिंग की जर्नी शुरू हुई वी बॉट अ सेटअप टुगेदर जब मेरे को काम करना आता भी नहीं था मतलब इसने सेटअप लेकिन उसने बोला कि नहीं सेटअप डाल देते हैं धीरे धीरे करके सीख लेंगे तो मैं Adhyayan के घर पे जहाँ पे अभी बैठा हूँ उसी के 19th फ्लोर पे मेरा स्टूडियो था और मैं यहाँ पे आता था रोज काम करता था कभी कुछ होता था नहीं होता था पता भी नहीं चल रहा होता था सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं बट वो एक कंसिस्टेंसी हमने रखी अपने काम में कि यार रोज जाके बैठना है कुछ बनाना है कुछ कंपोज करना है कुछ कवर करते हैं कुछ ये करते हैं वो करते हैं एंड देन 2017 में सारे अनुछड़िया हैपेंड और उसके बाद में फिर एक कॉन्फिडेंस मेरे अंदर भी आ गया कि यू नो मैं कंपोजिंग कर सकता हूँ एंड आई डिड माई ऑल माई अदर प्रोजेक्ट्स और Adhyayan के साथ में मेरा एक वो बॉन्ड हमेशा रहा है कि मतलब इसके साथ में एक मतलब एक क्या बोलते ना एक उसको डिफाइन नहीं कर सकते मतलब वो ऐसा है कि अगर ये 4 बजे भी मुझे फोन करके बोलेगा यार हर्षी आ जाए यार अपन बैठते हैं कुछ बनाते हैं या कुछ करना है ये करना है वो करना है सो मनी वनी ये यहाँ पे हमारे इस रिलेशन में इतना मैटर नहीं करता इट्स जस्ट दैट कि हम लोग एक दूसरे के लिए हैं और जितना एक दूसरे को सपोर्ट कर सकते हैं जैसे जो मेरी कॉम्पोजिशन है उसको जो ब्यूटीफुली जो विजुअल्स जो मिलते हैं मेरे कॉम्पोजिशन को वो आई डोंट थिंक सो Adhyayan से बेटर कोई भी दे सकता है तो इट्स अ गिव एंड टेक थिंग आई गिव हिम माय कॉम्पोजिशंस और ये गाते हैं उसको बखूबी निभाते हैं और फिर उसको जाके लार्जर देन लाइफ या जो उस गाने को जो एक मंजिल जो मिलनी चाहिए उस गाने की वीडियो को और उसको वहां तक Adhyayan फिर वो जर्नी आगे कंटिन्यू करते हैं सो आई थिंक ये एक
ऐसा बॉन्ड हमारा बन चुका है ना, एंड आई होप के ये सालों साल चलता है. एब्सोल्युटली कुछ डिफरेंस हम पैदा कर सके हमारे इंडी म्यूजिक में और ट्रेंड सेटर बन सके और ज्यादा दिन ट्रेंड फॉलोअर. हमारी कोशिश हमेशा वही रहती है कि ट्रेंड फॉलो ना करें, कुछ ऐसा बनाएं कि हम लोगों को लोग फॉलो करें. और ये जो कंपोजिशन है ये आपकी ओजी स्टूडियो के अंडर नहीं है राइट? दिस इज नहीं इट्स अ सेपरेट कंपोजिशन और अविनाश ने ही लिखा है. अविनाश चौहान जिन्होंने ओजी स्टूडियो के सारे गाने लिखे थे उन्होंने ही लिखा है. एंड दिस इज द फर्स्ट टाइम वेयर मी एंड अध्ययन हैव गॉन फॉर अ डुएट. पार्टी के बीच में वहीं पर डिसाइड हो गया था कि इट्स गोना बी अबाउट लव एट फर्स्ट साइट और एक सवाल जवाब जो लड़का और लड़की के बीच में चलेगा. एंड प्रिया मलिक ने और अध्ययन ने दोनों ने बहुत कमाल गाया, अविनाश ने बहुत कमाल लिखा है. सो कुछ डिफरेंट टाइप की कॉम्पोजिशन ट्राई की है मेरे ओजी स्टूडियो के फील से हटके थोड़ा सा. और ये जो आपका स्पेशल पीस है इसके अंदर तू रू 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 राइट, ये कैसे इवॉल्व हुआ? ये बहुत ही कैची है एंड आई थिंक एवरीवन लव्स इट. वो जो हमारे म्यूजिक प्रोड्यूसर हैं गणेश वाघेला जग्गी उनका पेट नेम है, तो ये गाना मैंने और उन्होंने दोनों ने मिलकर प्रोड्यूस किया है. तो ये जो जो आप देख रहे हैं इट्स अ सैंपल, बट उसको सैंपल को इस तरीके से हमने उसको यूज किया कि इट हैज बिकम द रिफ ऑफ द सॉन्ग. मतलब जब वो शुरू होता है गाना वहीं से वो एक कैची चीज आपको वैसे लग जाती है कि यू नो सुनते ही लोगों को पता चल जाता है ये गाना है ऐसा. तो वी हैव ट्राइड आवर बेस्ट कि उस सैंपल को इस तरीके से यूज कर सके कि वो एक गाने की एक मेन हुक या रिफ बन सके. एंड आई होप कि लोगों को वो पसंद आया होगा या आए. नहीं वो दैट्स द आई थिंक द हाईलाइट ऑफ द सॉन्ग पंजाबी वाला जो गाना किया था इकट्ठे सारे ने छड़िया. हाँ सारे ने छड़िया वो याद है अभी? अरे बिल्कुल याद है, हम लोग वो हमेशा याद रहे वो भी हो जाए ना. तेरी जुल्फ के इस छांव में मैं सोता रहा, बस बैठ तू मेरे सामने मैं तकदा रहा. कर ले सितम चुप चाप मैं यू सहता रहा. सच्चे मेरे इस प्यार दा हुण रब है गवाह. चल रब रुनिया साथ न छुनिया, चल रब रुनिया साथ न छुनिया. सारे अनु छुनिया सारे आनु छड़िया. थैंक यू सो मच जय भाई. थैंक यू. मजा आ गया एकदम. पंजाबी तड़का लग गया भाई. पंजाबी गाने तो मुझे क्वेश्चन याद आ रहा है एक्चुअली कि जितने अभी ट्रेंड शुरू हुआ नंबर ऑफ व्यूज का किस गाने पे कितने आए वो एक्चुअली शुरू पंजाब से ही हुआ जो ये गेम शुरू हुई. और वन ऑफ द मोस्ट फेमस पंजाबी सिंगर राइट, उन्होंने एक्सेप्ट भी किया था कि उन्होंने नंबर ऑफ व्यूज बढ़ाने की कोशिश की, यू नो ही ट्राइड टू बाय इट एंड ऑल. चाहे वो इंस्टाग्राम है, फिर इंस्टाग्राम में आपके कितने फॉलोअर्स हैं, कैसा है ना,
तो ये भी एक चैलेंज रहता है अपने आप को कंटिन्यूसली मार्केट में दिखाने, सक्सेस दिखाने के लिए किसी भी क्रिएटिविटी के लिए. मेरे मुझे बहुत सारे एक्ट्रेस ने, फीमेल्स एक्ट्रेस ने स्पेशली बोला है कि दे डिडंट गेट दैट पर्टिकुलर फिल्म जस्ट बिकॉज देयर नंबर ऑफ फॉलोअर्स इज लेस ऑन द इंस्टाग्राम. सो इस प्रेशर को कैसे आप लेते हैं कि एक तो क्रिएटिव एंगल होता है राइट, आप किसी भी चीज को बना रहे हैं इतनी मेहनत से और फिर उसके बाद इन नंबर्स में फंस जाते हो. या आई मीन इट्स वे बहुत अनफॉर्चुनेट सा गेम, एक बहुत अनफॉर्चुनेट से चक्रव्यूह में हम लोग फंस चुके हैं अभी लाइफ में, जहाँ पे हम जो ये नंबर खरीद रहे हैं. और आप तो देखें आजकल तो अवार्ड फंक्शंस तो मतलब चाय की तरह बिक रहे हैं, टपरियों की तरह, मतलब ऐसे ऐसे अवार्ड फंक्शन का नाम भी नहीं सुना आपने. तो ये बहुत अनफॉर्चुनेट है कि आपको बोला जाता है कि भाई फेक नंबर दलवाओ, भाई इंस्टाग्राम पे नंबर दलवाओ, भाई ये करो, भाई वो करो. बट द पॉइंट इज व्हाट द पॉइंट इज एट द एंड ऑफ द डे the song needs to reach out to the world. You need to hear me. You know, if you're talking about a song, you need to hear me, you need to share it. You need to like it, you need to comment on it. If you don't like that, if you don't share it, it will never reach out, you will never become a star, you will never ever become a popular star. और ऐसा नहीं है कि सारे लोगों ने नंबर डल रहे हैं. हाँ, मैं समझ सकता हूँ कि फॉर एग्जाम्पल आपको 80 मिलियन आए, किसी ने 20 मिलियन डाल के 100 मिलियन कर दिया, मैं समझ सकता हूँ. But the ratio could be 80-20. The ratio cannot be 5:95. You have to understand that 95% fake views or likes से आपको क्या मिलना है? आप एक बार कर लोगे, आप दो बार कर लोगे. What about the third time? You know, so there is no point of playing with that. Even with I can understand people putting, for example, they put Google ads, they put Discovery ads, which are legit legal ads from Google. So that reaches out to the people who click, then they see the song and they like, subscribe, share, whatsoever, in whatever capacity. I understand that. But when it comes to putting fake numbers, they're just bots. आपको उससे as an artist क्या growth मिल रही है? मैं बोलता हूँ भाई, मेरे गाने ने 1 million मारा, लेकिन 10 लाख लोगों ने, organic लोगों ने इस गाने को देखा, 1 लाख लोगों ने like किया, बहुत बड़ी बात है. उसको 1000 लोगों ने comment किया, उस पर 2 लाख shares थे, मतलब 2 लाख लोगों तक share हुआ गाना वो, बहुत बड़ी बात है. That is my victory. My victory is not कि मैं अपने घर के पैसे डाल दूं उसमें और देखूं, खुद ही फोन खोल के देखूं भाई, और 90 मिलियन क्या मिलेगा इससे? आपको कुछ नहीं मिलना इससे. आपको ये बेवकूफी है, ये बहुत बड़ी बेवकूफी है. बट आई थिंक अध्ययन अग्री करेगा कि बट आई थिंक ये अभी ये ट्रेंड थोड़ा खत्म होने पे है, व्हाट आई फील. और मतलब ये बहुत, जैसे अध्ययन ने बोला कि बहुत अनफॉर्चुनेट है, क्योंकि जिनके पास में पैसा है वो इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से मैनिपुलेट कर रहे हैं, और जो बेचारे अपना मेहनत की कमाई लगा के यहाँ वहाँ से सारी जुगाड़ करके जो गाने बना रहे हैं, उनके गाने कभी बाहर पहुँच ही नहीं पा रहे हैं इन सब चीज़ों की वजह से. और ये जितने भी ऐप्स और ये सब जो भी हैं, ये भी बहुत स्मार्ट हो चुके हैं इस चीज़ में कि यू नो, अब उनको पता चल गया कि इट्स अ बिजनेस. सो बेसिकली अगर मेरा गाना कल अगर कहीं सच में ट्रेंड भी कर रहा हो तो वो उसको रोक देंगे, वो एल्गोरिथम अपने आप ही नीचे कर देता उसको, नहीं यार तू ये भी तो पैसे दे सकता है ना, ये भी तो पैसे देगा, निकालेगा कहीं से. सो बट ये आई थिंक, मुझे अभी ऐसा लगता है कि थोड़ा टाइम और ये खत्म हो जाएगा. वी जस्ट नीड टू कीप ऑन मेकिंग गुड म्यूजिक. बेसिकली यही है कि नंबर्स पे अगर आप ध्यान रखोगे तो आप डिप्रेस हो जाओगे लाइफ में. सो बेसिकली जितने भी नंबर्स आपको आ रहे हैं, 25,000 तो 25, 50 तो 50, जो ऑर्गेनिक आपके व्यूज हैं वो 50,000 व्यूज भी आपके लिए वो मैटर करने चाहिए, और ना कि 10 मिलियन, 50 मिलियन, 20-50 मिलियन, वो नहीं मैटर करता, क्योंकि आपको पता है आपने खुद नहीं डलवाया तो वो देख के खुश हो जाने वाली बात है. बेसिकली अगर बाहर से कोई आदमी मुझे बोलता है अरे यार आपका वो गाना सुना था मैंने OG स्टूडियो का, यहाँ पे देखा था, तो मेरे को ज्यादा खुशी उसमें होती. जैसे वॉन के लिए अभी मैसेज आ रहे हैं लोगों के सामने से कि अरे यार ये गाना आज यहाँ पे सुन लिया, FM पे सुन लिया, यहाँ पे सुन लिया, ये सारे लेजिट प्रमोशन के तरीके हैं. यू गो टू रेडियो स्टेशन, यू डू एन इंटरव्यू, आप सब लोगों से मिलते हो. हमने बहुत सारे रेडियो इंटरव्यूज किए, प्रेस के साथ में इंटरव्यू किए, तो ये पहले के जमाने से ये प्रमोशन जो है वो चलती आ रही है. अब जो ये रील्स का, जो इंस्टाग्राम का और ये सब जो प्रमोशन है, मतलब वो तो ये पैसे वालों का गेम है, और जिसके पास नहीं है सैडली वो कुछ नहीं कर सकते. The money that is being asked today by, with all due respect to all the influencers out there, आपके कम्युनिटी में अगर ऐसा पैसा मांगा जा रहा है आज, कहां से एक आर्टिस्ट लाएगा आप मुझे बताएं? है ना, हर एक ट्रेंड आता है, बोलता है भाई रील बना, भाई रील बना, भाई वो इन्फ्लुएंसर के साथ ना, अरे पर पैसा कहाँ से आएगा ब्रो? टुडे दे आर आस्किंग फॉर 10 लाख्स, 15 लाख्स, यार कहाँ से आएगा यार? तो हम एक नया म्यूजिक वीडियो बना रहे हैं, वीडियो बन जाएगा, ऑडियो खर्चा है वो सब. आई सेड यू कैन नॉट, एक इन्फ्लुएंसर से क्या ही होना है भाई?
you know, where do you get UV? It is when a lot of people, community comes, the community needs to come together. Like today, if me and Harshit decide to go, like we are doing a tour in Hyderabad, for example. वहाँ पे जब 3000 लोग एक एक क्लब में या कॉलेज में आपका गाना सुनते हैं, दे विल लाइक इट, दे विल वॉच यू, देन दे विल गो एंड गूगल यू, दे विल शेयर इट, यू नो. आप आपको देखिए, मेहनत बहुत है प्रमोशन में, आपको ग्राउंड प्रमोशन करना बहुत जरूरी है. यू हैव टू गो एंड टेल देम दैट दिस इज हु आई एम, दिस इज माय सॉन्ग, इफ यू लाइक इट प्लीज शेयर इट, गिव मी दैट मच ऑफ अ चांस इन लाइफ, इफ यू लाइक इट शेयर, बी फेयर, यू नो. सो यू हैव टू गो ऑन दोज लाइन्स. बाकी सब एक होक्स है, बाकी सब एक डिल्यूजन है, मतलब नहीं है उसके ऊपर. जैसे मैंने जय भाई को, अगर आपको याद हो, आई डोंट नो अगर आपको याद है, बट उन्होंने पूछा था इसका सोल्यूशन क्या. मैंने बोला था कि सारे जितने भी प्लेटफॉर्म थे सब पे एक स्पेंडिंग की लिमिटेशन होनी चाहिए. हाँ, आपने 5 लाख रुपए डाले, मैंने भी 5 लाख रुपए डाले, अब लेट द ऑडियंस डिसाइड कि भाई किसका गाना अच्छा है, क्या है ये. आप 50 डाल रहे हो, मेरे पास 1 लाख रुपए भी नहीं है डालने के लिए, तो ये तो बहुत अनफेयर गेम हो गया. तो बेसिकली ये चीजें होनी चाहिए, एक बजट, एक रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए कि भाई आप इससे ज्यादा स्पेंड नहीं कर सकते. और जिस दिन ये हो, प्लेटफॉर्म भी पूरा एडवांटेज ले रहा है, प्लेटफॉर्म भी पूरा एडवांटेज ले रहा है. प्लेटफॉर्म ने ऑर्गेनिक ग्रोथ का परसेंटेज कम कर दिया है, आपके एल्गोरिथम ऊपर नीचे हो गए. तो पहले जब जैसे मैंने हर्षित ने सोनियो किया, वी डिड नॉट एक्सपेक्ट द सॉन्ग टू गो टू 36 मिलियन व्यूज. It's a massive number to hit. It was a cover for us. It was a cover. I'm not even original. मेरे खुद के फिल्म का गाना था सोनियो, जिसको हमने बनाया एज एन ओरिजिनल, पर वो था तो कवर. तो आज तक मतलब ऐसे, मतलब आप कितने कवर उठा के देख लीजिए जिन्होंने एक ऐसे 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 सिनेरियो में 36 मिलियन मारा, नहीं मारा है. द फैक्ट दैट द एल्गोरिथम 5 इयर्स डाउन द लाइन वाज डिफरेंट, टुडे इज डिफरेंट. टुडे वी आर बीइंग फोर्स्ड टू पुट एड्स, कि भाई एड लगा तो लोगों तक पहुंचेगा. ये प्लेटफॉर्म जब 10 साल पुराना था, 2010-12 की बात करें, तो जब वीडियोस जाते थे तो पहुंचते थे लोगों तक. अब तो देर इज नथिंग. तब हमको YouTube से स्टार्स भी मिलते थे, अब कहाँ मिलते हैं स्टार्स. एग्जैक्टली. जैसे दर्शन रावल जो है, वो जॉनिता गांधी जो है, ये सारे यूट्यूबर्स जो स्टार थे उस टाइम के, जिनको लोगों ने डिस्कवर किया था, वो अपने रूम में बैठ के गिटार पे कवर्स बनाते थे और वहाँ से लोगों ने उनको डिस्कवर किया और उनको आज इतना बड़ा स्टार बनाया. सो बेसिकली अब वो भी चीज़ खत्म हो गई. अब लोगों के पास है ही नहीं, उनको पता है आज गिटार लेके यूट्यूब के सामने बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि फिर से वही है कि पैसा खुद ही डालना पड़ेगा उस सारी चीज़ों में. तो ये एक अनफॉर्चुनेट सिनेरियो है यूट्यूब के साथ में, जो कि पहले हमको जो सभी प्लेटफॉर्म के साथ, आई थिंक इवन इंस्टाग्राम पे भी, आपके अपने फॉलोअर्स को ही आपका कंटेंट नहीं दिखाएगा. आप वो फॉलो करते हैं, बट दे विल, इट विल नॉट शो इट टू देम. 1% ऑफ डिपेंडिंग ऑन, चलो आपका अकाउंट बहुत ही नीचे है तो 1% 0.5% क्या होगा उससे. Then they're expecting you to boost your post, put money on it. It's not fair, yeah. Everything is cannot be about money, yaar. What about art, talent? Let it reach out to people. Let them decide, na, whether they want to reject it or like it or accept it. But give us a chance to reach out. और उन्हें इतना monopoly कर दिया कि अगर उस platform से निकल भी जाओ तो आप बताओगे कैसे लोगों को कि आपका गाना नहीं. अगर आप Facebook, Instagram, YouTube अगर सब छोड़ दो तो आप बताओगे कैसे लोगों को. क्योंकि पहले 90s में तो गाने टीवी पे रिलीज होते थे, एक बड़ा प्रेस गाने टीवी पे आते थे, होर्डिंग्स लगते थे, तो वहाँ से लोगों को अपने आप पता चल जाता था, यार ये कंपोजर का नया गाना. इवन इंडी गाने ऐसे ही रिलीज होते थे तब, इंस्टाग्राम वगैरह ये सब नहीं था. तो हेल्पलेस सी थोड़ी सी फीलिंग होती है एज अ कॉन्टेंट क्रिएटर, एज अ कंपोजर, क्रिएटिव आदमी वो बहुत. यहाँ पे मैं बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स को जानता हूँ जो बहुत फ्रस्ट्रेट होते हैं इन सारी चीज़ों से, बट ऑप्शन नहीं है. जब तक ये चेंज नहीं होता, वी हैव टू गो विद द फ्लो. मेरे यू नो पलाश थे, राइट, यूफोरिया वाले बैंड वाले, है ना, तो काफ़ी अच्छे हमारे शो पे आए थे. तो वो कहने लगे कि मैं म्यूज़िक इंडस्ट्री में इतने सालों से हूँ और ज़्यादातर हर अच्छे गाने पे मेरी नज़र रहती है, बट मैं हैरान होता हूँ कई बार वो गाना दिखाता है 250 मिलियन व्यूज़ और मैंने ये ज़िंदगी में नहीं सुना उस गाने को. ये कैसे हो गया? पैसा. रंग जाए तेरे संग जिंदगी आज, रंग जाए. सो बॉलीवुड डोमिनेट्स रियली द इंडियन म्यूजिक इन इंडिया सो फार. इस पैंडेमिक के बाद मुझे लगा कि थोड़ा सा जो इंडिपेंडेंट सिंगर्स हैं, कंपोजर्स हैं, वो आ रहे हैं अभी, बट उससे पहले तो पूरा उन्होंने कंट्रोल कर रखा था, राइट. और एक एक सिंगर एक गाने को 10 सिंगर गा रहे हैं और उनमें से यू नो दे डू व्हाटएवर इज द लकी ड्रॉ और व्हाटएवर इट इज, कि उनको गाना मिलता है या नहीं मिलता है. बॉलीवुड का जो डोमिनेंस है म्यूजिक इंडस्ट्री में, इज इट फेयर एंड हाउ टू क्रिएट योर ओन निश इन ऑल दैट?
I think no industry is a fair industry to work in. This the world is unfair. The world there are situations where you feel that आज हर चीज जो है वो ग्रुपिज्म कैंपिज्म मैनिपुलेशन पे आके उतर आई है ना. आज बहुत चाहे आप स्टार किड हो ना हो, आप आउटसाइडर हो या इनसाइडर हो, कहीं के भी साइडर हो, आई थिंक अपॉर्चुनिटी मिलना सबसे पहले बहुत डिफिकल्ट हो गया. ऐसा लगता है कि बहुत मीडियम्स खुल गए हैं तो चीजें आसान हो गई हैं, ऐसा है नहीं. इट्स नॉट दैट इजी टुडे टू मेक अ मार्क इन वॉट एवर फील्ड दैट यू आर इन विद इन द एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री टुडे. For an actor, as I said, there's groupism, there are campism, there are actors who are giving multiple failures. I'm talking about my generation, but they're still getting films, you know. And there are actors who have done some credible work and probably had one unsuccessful film, and that's also not his fault. वो बैठा हुआ 10 साल से. तो ऐसे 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 बहुत से चीजें हैं जो बहुत unfair है music को लेकर. जितने भी बड़े music labels हैं, It's very, very difficult to work with them. I had my first release with a massive music label. I put in all my savings into that song, into making the music video. Aap dekhe, bahut khoobsurat sare log chade that we made. It was given no promotion. You know, it's a very simple thing. Achha, toh bhai, tum stage show nahin karte ho, matlab tumko paisa nahin aata hai, toh phir hum tumpe paisa kyun lagayen? You know, it's like if you don't give me the platform, how do I even become a star? अब you know, a very simple line that they tell you, भाई बन के, अब वो कैसे बनोगे वो तुम्हारे ऊपर है, हम तो नहीं बनाएंगे. अरे अगर सारे दरवाजे आप बंद कर दोगे मेरे मुंह पर, then how does, not just me, anybody in that place who has the talent, who has the knack of making good music or you know music videos or whatever it is, if he wants to release his music, why is everything always you know dependent on मैं shows कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, पैसे आ रहे कि नहीं आ रहे. Everything is पैसा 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 पैसा. There is nothing that people they want to do for real talent. हाँ, बताइए talent है? चल भाई आजा. मेरे पास मेरे 400 million follower है भाई मेरे YouTube पर भाई. आजा मेरे Instagram पे 50 million है. Come, I'll give you a platform. तीन गाने बनाता हूँ तेरे साथ, देखता हूँ, एक fair chance देता हूँ, देखता हूँ कि तू चलता है कि नहीं चलता. नहीं चलता है तो मैं नहीं बनाऊँगा. Don't give them a chance, यार. यही difference है हमारी industry में बाहर की industry में. बीवर का हम लोग एग्जांपल हमेशा लेते हैं कि कहाँ वो बैठा हुआ कनाडा में यूट्यूब पे वीडियोस डाल के, अशर के मैनेजर ने उसका वीडियो देखा, स्कूटर ब्राउन, और उसने कॉल किया, उनको फ्लाइट की टिकट्स दी, उनको बुलाया, एक महीना खाली कन्विंस करने में लगा कि प्लीज कम, आप आ जाओ यहाँ पे यूएस कनाडा से. क्योंकि वो लोग बिलीव नहीं कर पा रहे थे. और फिर वो वहाँ पे गए, उसको सामने जाके अशर के खड़ा किया. फिर अशर ने उसका फर्स्ट एल्बम बनवाया, बेबी पहला सिंगल उसने बनवाया, और उसके साथ में पूरा यूएस टूर किया उसने प्रमोट करने के लिए. एवरी रेडियो स्टेशन जहाँ पे भी परफॉर्मेंसेस थे, सब जगह पे जाके यू नो ही प्रमोटेड. और आज बीबर, सही मायने में अगर देखो तो बीबर आज अशर से बहुत बड़ा स्टार है अगर आप ऐसे देखो तो. बट उनको देर आर नो इनसिक्योरिटीज देर. अशर अपने जगह पे है, वो तब भी बहुत बड़ा स्टार था, आज भी बहुत बड़ा स्टार है. बट आज बीबर एक ग्लोबल स्टार बन चुका है. बट इट डजेंट मैटर टू हिम. अशर आज भी उसके साथ में गाने करता है, आज भी उसके शो में जाके एक गाना गाता है, कोलैबोरेशन उसकी होती है, या गाने कोलैबोरेट करते हैं या स्टेज शो में जाके कोलैबोरेट करते हैं. तो बेसिकली यहाँ पे लोग इनसिक्योर बहुत है, वहाँ पे इनसिक्योरिटी थोड़ी कम है. उनको पता है कि भाई मैं जिस यहाँ पे हूँ, यहाँ से मेरे को कोई हटा नहीं सकता. चलो किसी आगे किसी बंदे को आगे लेके आते हैं, किसी में टैलेंट है तो उसको सच में प्रमोट करते हैं. यहाँ पे नहीं, यहाँ पे पहले सब अपना सब देखते हैं कि भाई यार ये अगर बड़ा हो गया तो मेरा क्या होगा, अगर ये कहीं मेरे से बड़ा हो गया तो मेरा क्या होगा, मेरी तो जगह खा जाएगा ये. तो ये तरह की इनसिक्योरिटी की वजह से यहाँ पे टैलेंट को एक्चुअल प्रमोट करने के लिए कोई नहीं है यहाँ. सो अदिन, कमिंग बैक टू यू इन टर्म्स ऑफ इस साल के, जो आपने कहा कि 10 गाने तैयार बैठे हैं जी, है ना, सो वो 2023 में ही आ रहे हैं, कैसा प्लान है उनका? 2023 में आने का प्लान है और बैक टू बैक आने का प्लान है. बहुत सी अच्छी अच्छी चीज़ें हमने बनाई हैं, गाने बने हुए हैं, म्यूजिक बनाए हैं, विच आई थिंक पीपल आर गोइंग टू लव. एंड आई थिंक वॉन्ना बी विथ यू हैज गिवन अस अ गुड स्टार्ट. आई थिंक वी आर वेरी हैप्पी विद द रिस्पांस दैट वॉन्ना बी विथ यू हैज गिवन. और गाना तो अभी आते हुए 4-5 दिन ही हुए हैं और हमें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है उसका. और एक्चुअली मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, अच्छा रिस्पॉन्स है इन टर्म्स ऑफ द नंबर ऑफ व्यूज एंड ऑल. इतने भी नहीं आते हैं, आई टेल यू, 2-4 दिनों में views bhi bahut acha response hai. And also the audio streaming has become a very, it's bigger than YouTube today. So I think we are doing decently well on, we are hitting about 10,000 to 15,000 audio streams on a particular for example like a Jio Saavn hum log 10,000 se 15 to 15 16 15 cross kar liya apan, nahi 20 ho gaya aaj. Acha, ha to we are hitting about 7 to 8,000 10,000 streams a day, which is brilliant for us.
एंड बाकी सबके रिपोर्ट्स अभी तक मेरे पास आई नहीं है, तो वही है कि अभी प्रमोशन की तो शुरुआत हुई है, वी हैव टू गिव इट अ मंथ बिफोर वी कम टू एनी कंक्लूजन कि गाना कहाँ पर है। कभी कभी गाना तो 6 महीने बाद हिट हो जाता है, तो यू नेवर नो कि गाने के साथ क्या होगा, बट आई थिंक लुकिंग एट वेयर द सॉन्ग इज एट राइट नाउ आई थिंक इट विल डू वेल। So you want to establish yourself as a singer now or? I want to start as an entertainer. I have so many projects coming out this year as an actor. Mm. I'm working with the biggest filmmaker in the country right now, which I cannot announce, but there are so many big things happening as an actor right now. So many things happening as a director right now. So there is no particular thing that I want to choose. Mm. People need to know that Raj Kapoor Sahab, Kishore Kumar, Devanand, they all directed, acted, sung in their own films. Mm. You know, so there is nothing particular that I want to choose. अगर मुझे भगवान ने कोई भी टैलेंट नवाजा है तो उसको मैं इस लाइफ टाइम में तो यूज करना चाहता हूं, एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल दैट आई गेट ऑल दोस अपॉर्चुनिटीज। बट ऐसा कुछ है कि पर्टिकुलर आपको ज्यादा पसंद है, एक्टिंग ज्यादा पसंद है या सिंगिंग ज्यादा पसंद है? नथिंग, आई लव ऑल, आई लव ऑल, आई गेट टू डू इट ऑल, आई एम एक्टिंग, डायरेक्टिंग, सिंगिंग इन माय म्यूजिक वीडियो, आई एम डूइंग इट ऑल। सो कौन सी अभी ऐसा कोई प्रोजेक्ट जो आप शेयर कर सकते हो? मेरा अभी रिलीज हुआ इंस्पेक्टर अविनाश ऑन जियो सिनेमास रणदीप हुड्डा के साथ। हाँ, मैंने देखा आपके सोशल मीडिया पे। हाँ, ये अभी वो रिलीज हुआ है, तो वो है, देयर इज अ फिल्म कॉल्ड कॉन मैन आई हैव जस्ट कंप्लीटेड, देयर इज अ फिल्म कॉल्ड इंट्रैक्ट आई हैव जस्ट कंप्लीटेड, दीज आर ऑल ओटीटी फिल्म्स। साउथ में मैं डेब्यू करने जा रहा हूँ, उसके अनाउंसमेंट आप बहुत जल्दी देखेंगे। और या एज आई सेड आई एम वर्किंग विद द बिगेस्ट फिल्म मेकर इन द बिगेस्ट शो एवर प्रोड्यूस्ड इन इंडिया राइट नाउ, सो ऑन द ओटीटी प्लेटफॉर्म, तो उसके अनाउंसमेंट भी सबके है। सो अ लॉट ऑफ थिंग्स, एंड प्लस आई एम गोना बी डायरेक्टर एज अ फिल्म डायरेक्टर ऑल्सो दिस ईयर होपफुली। सो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ। मुझे बस एक एज ए नेगेटिव क्वेश्चन है, वो थोड़ा सा, अदरवाइज वी ट्राई टू ऑलवेज फोकस ऑन द पॉजिटिव साइड। जो आपने, मैं ये पूछना भी चाहता था, ये जो तिनका सिंह, तिनका सिंह राइट आश्रम में था, तिनका सिंह राइट, उसमें भी आप रॉकस्टार का रोल प्ले कर रहे हैं, तो आप रियल लाइफ में भी रॉकस्टार बन गए। बट कहीं जब मैंने आपको उसमें देखा था तो मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हुआ था, मुझे लगा कि आपके स्टेचर का है ना, जो जिसकी जो प्रोफाइल हो वो बड़ी प्रोफाइल, आपको लगा कि वो थोड़ा आपने छोटा लो प्रोफाइल रोल प्ले किया? मैं आपको एक बात समझाता हूँ लाइफ में, इस बात को आप समझ, मैंने अपनी जिंदगी में हमेशा सारी फिल्में की एज ए हीरो, इन द फेस ऑफ ऑल माई फिल्म, ऑल माई, इनफैक्ट ऑल माई शोज, फिल्म आफ्टर आश्रम, आई एम द फेस ऑफ देम ऑल। आश्रम जब मैंने किया तब मेरे पास कोई काम था नहीं, आई वॉज, दिस इज टॉकिंग अबाउट 2019 व्हेन आई वॉज सिटिंग जॉबलेस एट होम, एंड व्हेन अ प्रोलिफिक फिल्म मेकर लाइक प्रकाश झा मेक्स अ फिल्म और अ शो, यू डोंट से नो टू हिम। और मेरी शुरुआत एज एन एक्टर फिर से हुई 2019 में आश्रम के थ्रू, बिकॉज मेरा गाना सोनियो भाबड़ा हिट था। तो उन्होंने वो गाना देखा एज अ सिंगर डायरेक्टर एक्टर, उन्होंने बोला यार इसको टिंका सिंह का रोल देते हैं। टिंका सिंह का जो पहला सीन है जहाँ पे वो कोकेन करते हुए आता है, बोलता साले मैं बाबा के लिए परफॉर्म करूंगा, पहले सीजन में उसका कैरेक्टर इतना बड़ा हिट हुआ कि लोगों ने उसको, जितना जितना बड़ा हिट बॉबी बॉबी सर थे, उतना ही बड़ा हिट टिंका सिंह था उस एक सीन में। उसके बाद ही मैंने सारी बड़ी फिल्में साइन की हैं अपनी, वो एक सीन के। कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, कोई भी, कोई आज एक एक्टर के लिए सिर्फ एक शॉट या वो एक डायलॉग काफी है लाइफ में। And I realized that with Ashram, it's not like I did not want more length to the character, but ऐसे बहुत से reasons थे कि वो क्यों वहाँ पर show, बहुत से scenes काटे गए उसके, और बहुत से उसके concerts जो मैंने shoot किए थे वो काटे गए for whatever narrative reasons that the directors and the makers felt, but बहुत से scene नहीं थे उसमें। वो शो आने के बाद, but that did not affect the character, because लोग चाहते थे कि टिंका सिंह को और देखें। तो कभी कभी एक्टर के लिए ये भी वर्क कर जाता है भाई, लोग बोलते हैं यार इसको और देखना चाहिए था। आपने बोला कि हमें लगा आपके उसका स्टैचर का नहीं, ऐसे बहुत लोगों ने बोला क्या प्ले किया तूने टिंका सिंह यार, और मुझे 99% लोगों ने मुड़ के ये नहीं बोला कि तेरा रोल कितना कम था, पर 99% लोगों ने बोला क्या रोल था यार, ये बोला उन्होंने। सो बिकॉज जब मैंने भी देखा तो मैं भी डिसअपॉइंटेड था, मैंने भी बोला यार आई कैन नॉट बी डूइंग रोल्स दिस स्मॉल, बट देन माय फादर टोल्ड मी देयर इज नो स्मॉल और बिग, बिकॉज लुक वॉट टिंका सिंह इज डन फॉर यू फॉर योर करियर अगेन। जो बड़ी फिल्में तुम्हारा एज ए हीरो प्ले किया तो वो नहीं कर पाया तुम्हारे लिए जो टिंका सिंह का एक सीन कर गया। सो आई सेड फेयर एनफ, आई सेड दिस इज अनदर पर्सपेक्टिव टू लुक एट इन लाइफ, बट ये होप करता हूँ कि आगे जाके जो है आई गेट अ लॉट मोर स्क्रीन टाइम इंशाल्लाह इन लाइफ। इंशाल्लाह
इंशाल्लाह गुड. सिंस यू मेंशन अबाउट योर फादर, मैं व्हाट वाज हिज रिएक्शन, एंड ही इज अ लेजेंड राइट. सो उनका तो लाइक देख देख के हम सभी बड़े हुए हैं और राइट ही हैज सच ए करिश्मा. या डू यू फील दैट प्रेशर? And especially, no, and then I also want to know what was his feedback on this song. I think the unfair pressure will always be there, and it's very unfair. But there's not. It's non-debatable. I'm a star kid, and people will always compare me to my father. But they have to understand that the talent my father comes with, shayad main in the next 10 generations, I'll not never be able to match up to that. The entire point of my life right now is to create a niche for myself, and I think I've done okay. I think I'm doing okay. I think I've got few successes to my credit, few failures to my credit, but I think there has been a massive growth in me as an artist, as an actor, it opened my avenue as a director, it opened my avenue as a singer, or I'm just very happy that शायद बहुत बड़े तादाद में नहीं, लेकिन एक छोटी सी तादाद है जो मेरे काम को बहुत पसंद करती है, and the numbers are only growing each day, you know, and I've always felt that slowly and steadily wins the race. You know, so for me, having Shekhar ji as a father, I think that's the biggest inspiration, and I think I'm the luckiest artist in the world, more than being the son. If you're talking about just the artist, I think I'm the most luckiest artist in the world to have a talent like that at home every single day to learn from. So I don't think there is any complaint on that aspect of my life. मुझे याद है मैं जब उनका Movers and Shekhar देखता था, तो पलके भी नहीं झपकाता था. I wanna be with you. Thank you once again for having me on your show and supporting me, Harshit, as an artist, our song as an artist. It means the world to us. Thank you so much. No, you both are so talented. You know, whenever you were singing in my show, I felt that, you know, I'm really blessed. And thank you, everyone. I hope you enjoyed my conversation with Harshit and Adyan. Jaldi milenge aapse ek naye episode mein with another inspiring personality. Tab tak, aap sabki jai ho. Jai ho, jai ho, jai ho. This is Jay Kumar Show. Chhuana kabhi bhi nahi jo, chhuana na dekha abhi to. क्यों लगे है देखा कहीं तो गुजर यू गई तू क्यों आंखें ये ढूंढे बहाना चाहे भी तो पाए हटाना हुआ ये क्यों मुझे बताना असर ये हुआ क्यों.